सब्सक्राइब करें आपके अपने YouTube चैनल स्ट्रॉन्ग मेडिसिन को और आने वाली वीडियोस के लिए बेल आइकॉन को प्रेस कर लें। दोस्तों, क्या आप भी खांसी जुकाम से परेशान हैं? या आप खांसी जुकाम की एलोपैथिक दवाइयां खा खाकर परेशान हो चुके हैं, फिर भी आपको खांसी में आराम नहीं हो रहा है? अगर आप ऐसी कॉफ सिरप को ढूंढ रहे हैं जिसका कोई साइड इफेक्ट नहीं हो और आपकी खांसी भी ठीक हो जाए, तो आज की ये वीडियो आपके लिए काफ़ी फायदेमंद होगी। दोस्तों, आज हम जिस कॉफ सिरप की बात करने वाले हैं वो 5 साल से बड़े बच्चों को भी दी जा सकती है और इसका टेस्ट इतना अच्छा है कि बच्चे और बड़े दोनों ही इसे आसानी से पी सकते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम वासा 77 आयुर्वेदिक कॉफ सिरप के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए इस सिरप की कंप्लीट जानकारी आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप सब देख सकते हैं कि वासा सिरप के प्रत्येक 10 ml में स्क्रीन पर दिखाए अनुसार आयुर्वेदिक कंपोनेंट्स पाए जाते हैं। ये सभी कंपोनेंट्स पूर्ण रूप से नेचुरल होते हैं। दोस्तों, ये एक पूर्ण आयुर्वेदिक कॉफ सिरप है जो कि महर्षि बद्री फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा बनाई जाती है। वासा 77 कॉफ सिरप के उपयोग की बात करें तो इसका उपयोग बलगम वाली खांसी, सर्दी जुकाम, नज़ला जुकाम, सूखी खांसी और श्वासनली में जमा कफ को बाहर निकालने में इत्यादि के इलाज में किया जाता है। वासा 77 कॉफ सिरप की प्राइस की बात करें तो आपको ये सिरप आपके किसी भी आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर पर 100 ml की बोतल लगभग 125 रुपये में आसानी से मिल जाएगी। दोस्तों, अब जान लेते हैं इसको कैसे यूज करना है और कितनी मात्रा में लेना होता है। दोस्तों, ऐसे मरीज जिनकी उम्र 18 साल से अधिक है उनको ये सिरप खाना खाने के बाद 5 से 10 ml दिन में 2 से 3 बार तक दी जा सकती है। दोस्तों, इस सिरप का बेहतर रिजल्ट पाने के लिए इसको हल्के गुनगुने पानी के साथ लेना चाहिए। ऐसे बच्चे जिनकी उम्र 5 वर्ष से अधिक है उनको ये सिरप खाना खाने के बाद 2.5 से 3.5 ml दिन में 2 से 3 बार तक गुनगुने पानी के साथ दी जा सकती है। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो आयुर्वेदिक कॉफ सिरप वासा 77 के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करते जाए और ऐसी ही अन्य दवाइयों के बारे में जानकारी पाने के लिए सब्सक्राइब करें आपके अपने YouTube चैनल स्ट्रॉन्ग मेडिसिन को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।